15 दिनों में 6 से 7 केजी वेट कम हो जाएगा सिर्फ यह वेजिटेबल सूप खाने से। तो चलिए जानते हैं इसको कैसे बनाना है। तो हमने सबसे पहले सभी को बारीक से कटिंग करके ये सारे सब्जियां को लिए हैं, जैसे गाजर हो गया, प्याज, लहसुन, मिर्च और फूल गोभी। आपके पास जो भी घर में सब्जी अवेलेबल है वो सारे सब्जियां को आप ले सकते हैं छोटे छोटे पीस में कट करके। तो कढ़ाई गरम हो चुका है, तो इसमें हम लहसुन डालेंगे, मिर्च और प्याज। इनको गोल्डन ब्राउन होने तक भूनने देंगे। गोल्डन ब्राउन होने के बाद हमने सारी सब्जियों को इसमें डालकर अब इसको पकने देंगे। ज़्यादा नहीं पकने देना है, बस गल जाए और सब्जी थोड़ा अच्छा से पक जाए, उतना होते तक बस इसे पकाना है। यकीन मानिए वेजिटेबल सूप ये बहुत ही चमत्कारी, मतलब वेट कम करने के लिए बहुत ही अच्छा है। जिसको भी वेट अपना कम करना है ना, तो ये हेल्दी सूप खाकर अपना वेट धड़ाधड़ कम कर सकते हैं। हमने खुद अपना वेट कम किया है, क्योंकि इसमें कैलोरी कम होती है और पेट भी लंबे समय तक भरा रहता है और वज़न कम करने में मदद भी मिलती है। देखिए मेरा सब्जी यहाँ पे पक गया है, बहुत ही अच्छा से पक चुका है। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे, कम से कम 3 गिलास पानी डालेंगे इसमें। अब हम लो फ्लेम पे 5 मिनट के लिए और भी अच्छा से पकने देंगे। अब हम इधर तैयार कर लेते हैं वेजिटेबल सूप का मसाला। जो इसका पाउडर है, हॉट शुगर वेजिटेबल सूप। ये वेजिटेबल सूप का ये पाउडर है, उसमें डालेंगे, सब्जी में डालेंगे। तो इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी लेकर और उसमें यह पाउडर 3 से 4 चम्मच, कम से कम 3 चम्मच इसमें डालकर घोल बना लेंगे। अच्छा से घोल बना लेंगे। यह पाउडर डालने के बाद क्या होता है, सेम टू सेम मार्केट जैसा, सेम टू सेम मार्केट की ही तरह वेजिटेबल सूप खाने में लगता है। बहुत ही टेस्टी लगता है। और यह खोलता हुआ इसमें 5 मिनट हो गया है। अब इसमें उस घोल को डाल देंगे। डालने से क्या होगा कि ये थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए, किसी को भी अपना वेट कम करना होगा तो इस तरह से मेरा रेसिपी को देखकर अपना वेट कम कर सकते हैं। इस तरह से बनाकर आप अपना वेट कम कर सकते हैं। और ज़रूरी नहीं कि अपना वेट कम करेंगे तभी इसको खाई जा सकती है, आप ऐसे भी आप खा सकते हैं। शरीर के लिए बहुत ही लाभकारी होता है और शरीर में बहुत ही एनर्जी मिलती है। देखिए कितना अच्छा से गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे कटोरी में निकालेंगे। सारा सब्जियां अच्छा से पक चुकी है और बहुत ही टेस्टी लगता है। इसको एक बार ज़रूर ट्राई करके आप लोग देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है।
हम तो ठंडी के समय में ये वेजिटेबल सूप बनाकर खाते ही खाते हैं। हफ्ता में कम से कम 2 से 3 बार तो खा ही लेते हैं, क्योंकि शरीर को भरपूर एनर्जी भी मिलती है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। वेजिटेबल सूप को कटोरी में देखिए निकाल चुके हैं और इसमें आधा नींबू इसमें निचोड़ लेनी है। देखिए हम यहाँ पे खा रहे हैं। बहुत टेस्टी लग रहा था खाने में। लग रहा था बस खाए जाए। बहुत ही अच्छा लग रहा था, बहुत ही टेस्टी। आप लोग भी ज़रूर अपने घर में ट्राई करें मेरा यह रेसिपी। खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। एक बार खा लेंगे ना तो बार बार खाने के लिए मन करेगा। मेरी यह वेजिटेबल सूप थोड़ी सी भी पसंद आई हो ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।